अब ये है कि जो बहुत मने ये इंतजाम करते रहे कि कैसो एमा ई जमीन बची रहे, तो बीचे में सागौन के पेड़ लगाइन खूब, और जितना बाउंड्री रही, जितना इलाका अपन जमीन के रहा, ओकरे किनारे किनारे वहाँ में सागौन लगाइन। अब सागौन लगावत के मने सोचत है कि 30 साल 35 साल लगोरे परी कि सागौन ऐसे पहले कोनो काम के हइये ना है। लेकिन जब ये लगाइन पिताजी हमरे, तो वह कहिन कि 35 साल बाद इतना हो जाई कि लड़कन के बियाह गौन पढ़ाई लिखाई के चिंता करे की जरूरत न रही। ई इतना सागौन और एक बीच वाला और ओकरे आगे पीछे, और एमा हमरे सब जोन जोड़न वो ई है कि एक ठो आम के बगिया लगाएन, ओमा 500 पेड़ हैं, और बिल्कुल यह एक समझो कि नदी की वजह से, पानी की वजह से बहुत मशहूर आम का एक वेराइटी होते जो ने कांटे घाट आम कहते हैं। तो कांटे घाट आम के स्वाद ओके महक वही मटियक देन हुए, ओका तू कहूँ और पैदा ना ही कह सकते। जैसे रटौल रटौल है, जैसे अल्फांसो अल्फांसो है, वैसे कांटे घाट है। अब यह से समझो कि जितना जमीन के ये टुकड़ा है पूरा रहित हमें सब दिल्ली में है, छोट भाई लखनऊ में रहते, वो संभव ना हो पावत कि रोज रोज हिया में नहीं पहुंचे और देखभाल करे। तो 2 जने 4 जने यही हैं, परिवार है, वो अपन देखत भालत हैं, बीच बीच में आइब होते। लेकिन ये समझो कि जब यह पहुंचे मन करे और जब पहुंचे के स्थिति बने, तो समझो जीव प्रसन्न हो जाता है, खून पाव भर बढ़ जाता है।